मुक्ति चैनल। फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? हम खांसी का घरेलू दवाई है। ये जो तुलसी का पौधा है, लौंग है, सिंधा नमक है। ये पानी उबल करना है। 400 ग्राम पानी 100 ग्राम होना है। ये लौंग 6-7 लौंग है, ये से डालने हैं। तुलसी का पौधा है, ये डालने हैं। देखो ये उबल है। 100 ग्राम होगा। ये घरेलू खांसी का घरेलू दवाई है। विंटर से ये खांसी होगा ना, रात से ये घुमाना है, ये खांसी होगा। ये खांसी का घरेलू दवाई। तुलसी का पौधा है, 7-8 लौंग है। ये छान पर सिंधा नमक दिए पीने। बहुत ज़्यादा घरेलू उपाय है, होगा। बहुत ज़्यादा काशी होगा ना, ये रात से बेसी होगा। देखिए बंधुरा, তোমরা দেখে নাও কাশির ঘরেলু উপাচার, ঘরেলু উপায়। তুলসী, লবঙ্গ 400 গ্রাম পানি 100 গ্রাম হবে ফুটে, তার মধ্যে তুলসী পাতা লবঙ্গ দিয়ে ফুটিয়ে তাকে ছেঁকে নিয়ে সন্ধক লবণ এটা দিয়ে খেতে হবে। কাশির জন্য ভীষণ উপকার। তোমরা যদি অতিরিক্ত কাশি হয়, তোমরা বাড়িতে 2 বার করে করবে এটা, এবং দিনে 2 বার করবে এবং খাবেও 2 বার করে। দেখবে ভীষণ উপকার পাবে। 2 থেকে 3 দিনের মধ্যে কাশি একদম গায়েব হয়ে যাবে। रामबाण दवाई, घरेलू घरेलू उपाय। तुलसी पौधे, लौंग, सिंधा नमक। हो गया। देखिए ये जो सिंधा नमक है, सिंधा नमक, ये एक चुटकी देना। 1 चुटकी ये पानी से डालना है। 1 चुटकी है। हेवी 2 থেকে 3 दिन में काशी गायब होगा। फ्रेंड्स, তোমরা এটা ঘরে করে নেবে, দিনে 2 বার করে খাবে। 2 থেকে 3 দিনের মধ্যে কাশি গায়েব। নমস্কার বন্ধু।